बनाते हैं 3 मिनट में बन जाने वाला माइक्रोवेव केक जो इतना स्पॉन्जी और इतना जबरदस्त होगा कि कोई कह नहीं सकेगा ये माइक्रोवेव में बना है। आज हम होममेड चॉकलेट भी बनाएंगे और उसको घी से बनाएंगे। इसको बनाने के लिए मैंने ग्राइंडर जार में सारी चीजें शामिल की थी, उसके साथ मैंने घी शामिल किया, इनको ग्राइंड कर लिया था ताकि ये अच्छा सा पेस्ट फॉर्म हो जाए। उसके बाद हमने इसके अंदर हाफ कप मैदा डालना है, तकरीबन 4 चम्मच कोको पाउडर थे, आधी चम्मच बेकिंग पाउडर और 1 सोडा दिया था, गर्म दूध शामिल कीजिएगा। उसके बाद हमने देखिए ग्राइंड कर लेना है। तो इसको हम इस तरीके के माइक्रोवेव प्रूफ बोल में डालेंगे जो कि आप आराम से यूज कर सकते हैं। ग्रीस कर लीजिएगा और सारा चॉकलेट बैटर डाल दीजिएगा। 3 मिनट के लिए बेक किया था और इंतहाई सॉफ्ट और जबरदस्त किस्म का खुला हुआ केक बना था। इसको ऑफ कर लेंगे, देखिए कितना स्पॉन्जी है। होममेड चॉकलेट के लिए मैंने ये चीजें शामिल की हैं। ये शामिल करने के बाद हम मिक्स करके इसको थिक करेंगे तो इस तरीके से बनेगा। ब्राउन शुगर या शक्कर से बनाएंगे जो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए तैयार था, इसको ठंडा कर लेंगे। उसके बाद केक के ऊपर देखिए मैंने इसको फोल्ड किया था और इसको अच्छे तरीके से आपने स्प्रेड कर लेना है। ऊपर डेकोरेशन आपकी अपनी मर्जी की है, वैसे ऐसे भी करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए कितना स्पॉन्जी और जबरदस्त